हेलो एवरीवन, ये देख सकते हैं, ये हम लोगों ने वीआरवी की पाइपिंग करी थी। ये हम लोग आए थे। अभी इसमें एक कैसेट और एक स्प्लिट और इंक्लूड होगा, एक रेफनेट लग के। और फिर उसके बाद हम लोग फिर आउटडोर आउटडोर की पाइपिंग होएगी। ठीक है, हेडर की। ठीक है। और यार प्लीज़ आप लोग यार सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो यार, वीडियो देख के बस चले जाते हो, ना सब्सक्राइब करते हो ना लाइक करते हो। यार हो बहुत हरामी यार तुम लोग सबके सब, इतने हरामी नहीं होना चाहिए ना।